आज हम रिव्यू करेंगे वेरिटी का यूनिफायर 96 मैकेनिकल कीबोर्ड। इस कीबोर्ड में आपको मैकेनिकल ब्लू स्विचेस देखने को मिलते हैं जिससे वो एडिक्टिव क्लिकी साउंड निकल के आती है। परफेक्ट फॉर गेमर्स, एडिटर्स एंड डेवलपर्स। कनेक्टिविटी के लिए आपको मिलते हैं 3 मोड्स, ब्लूटूथ, USB डोंगल, USB-C केबल। बैटरी लाइफ भी बहुत इंप्रेसिव है, सिर्फ 3 घंटे के चार्ज पे ये 7 दिन तक चलती है। ये एक RGB कीबोर्ड है, इसमें आपको 22 मोड्स देखने को मिलते हैं जिसको आप अपने मूड के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। डिज़ाइन की बात करें तो कॉम्पैक्ट 96 की लेआउट के साथ नमपैड भी इंक्लूडेड है जो आपके डेस्क पे परफेक्टली फिट होता है। इसमें डेडिकेटेड वॉल्यूम नॉब और मल्टीमीडिया कंट्रोल भी है जो आपके ऑडियो एक्सपीरियंस को इन्हांस कर देता है। ओवरऑल बात करें तो ये कीबोर्ड बहुत ही वर्सेटाइल एंड फीचर्स से भरा हुआ है। सो अगर आप एक मैकेनिकल कीबोर्ड लेने का सोच रहे हो देन यू शुड डेफिनेटली कंसिडर दिस वन। इसका लिंक आपको मेरे ब्रॉडकास्ट में मिल जाएगा।